أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فإن لم تجدوا فيها أحدا فلا تدخلوها حتى يؤذن لكم وَإِنْ قِيلَ لَكُمُ ارْجِعُوا فَارْجِعُوا فار نہیں پڑھنا فَارْجِعُوا هُوَ أَزْكَى لَكُمْ فَارْجِعُوا کو ہم کھینچ اس لیے رہے ہیں کہ عین کے پیش کے بعد آگے واو پر بھی جزم دی ہوئی ہے فَارْجِعُوا هُوَ أَزْكَى لَكُمْ وَاللَّهُ بِمَا تَعْمَلُونَ عَلِيمٌ گھروں میں داخل ہونے کے بارے میں احکامات چل رہے تھے. کل ہم نے یہ آیت پڑھی تھی کہ جب تم اپنے گھروں کے علاوہ کسی اور گھر میں داخل ہو تو اجازت لے لیا کرو. میں نے اس میں یہ عرض کیا تھا کہ اپنے گھروں میں بھی جاؤ تو بھی اجازت لے کر جاؤ. یہ اس وقت ہے کہ جب آپ کے گھر کے اندر رہنے کا انتظام ایسا ہے کہ گھر کے اندر ہر آدمی یہ سمجھتا ہے کہ جب کوئی باہر سے آئے تو اجازت لے کر آئے. مثلا گھر اتنا چھوٹا ہے کہ اس میں آدمی کی کہیں الگ سے بیٹھنے کی جگہ نہیں ہے. جیسے بالکل چھوٹا گھر ہوتا ہے کہ ایک آدمی مین گیٹ سے داخل ہوا, آگے بہن ماں بیٹی کے لیے اگر وہ ایک طرف ہو کر بیٹھے, اپنے جسم کا کچھ حصے سے کپڑا اتار کر بیٹھے, تو اس کے لیے ایسی کوئی جگہ نہیں ہے. تو پھر ایسے گھر میں جب داخل ہو تو اجازت لے کر جاؤ. لیکن اگر گھر اتنا بڑا ہے کہ جس کے اندر اگر گھر کے اندر کوئی عورت اپنی الگ بیٹھنا چاہے تو اس کے الگ بیٹھنے کے لیے باقاعدہ کمرہ بنا ہوا ہے, جیسے ہمارے ہاں مشترکہ خاندانی نظام ہے جس کو جوائنٹ فیملی سسٹم کہتے ہیں. مثلا ایک بڑا گھر ہے, اس گھر کے اندر دو تین بھائی رہتے ہیں, ہر بھائی کا الگ الگ کمرہ ہے اور والدہ کا بھی الگ کمرہ ہے. اب ایسے گھر کے بارے میں یہ حکم نہیں ہوگا کہ جب بھی آپ اس گھر میں داخل ہوں مین گیٹ سے ہر دفعہ آپ دروازہ کھٹکھٹائیں, ہر دفعہ آپ اجازت لیں, اجازت ملے پھر آپ اندر جائیں, یہ حکم نہیں ہوگا. کیونکہ اس گھر کے اندر چھوٹے چھوٹے گھر ہیں. چھوٹے چھوٹے گھر کیا ہیں؟ اندر جو کمرے بنے ہوئے ہیں, عربی میں بیت کہتے ہیں اس چھوٹے سے کمرے کو جس میں انسان رات گزار سکے. اس لیے قرآن نے بیوتن غیر بیوتکم کہا ہے, منازلا غیر منزلکم نہیں کہا. منزل کہتے ہیں وہ پورے گھر کو, اور بیت کہتے ہیں وہ کمرہ جس کے اندر رات گزاری جا سکتی ہے. ما یباتو فیہ عربی گرامر کے لحاظ سے. تو لہٰذا اگر ایک بڑا گھر ہے جس میں کئی بھائی رہتے ہیں اور ان کے والدین بھی وہیں رہتے ہیں, یعنی والدین ان کے بیٹے شادی شدہ رہتے ہیں, ہر بھائی کا الگ کمرہ ہے, والدین کا الگ کمرہ ہے, تو اگر کسی بھائی کی بیوی وہ چاہتی ہے میں اندر بیٹھوں, سر سے دوپٹہ اتار کر میں سر کو تیل لگاؤں اور میں پنڈلیوں پہ تیل لگاؤں, کپڑا اوپر کر لوں, یعنی وہ ریلیکس ہو کے بیٹھنے کے لیے اس کا الگ کمرہ موجود ہے, پھر مین چار دیواری سے داخل ہوتے ہوئے بار بار اجازت لینے کی ضرورت نہیں ہے. اس لیے کہ جس عورت نے یہ چاہنا ہے کہ بھی میں پردے میں آ جاؤں تو وہ خود اپنے کمرے میں چلی جائے گی, اور اس کو اندازہ ہے کہ باہر والی جگہ تو کھلی ہے, یہاں تو میرا دیور بھی آ رہا ہے, والد بھی آ رہا ہے, سسر بھی آ رہا ہے, لہٰذا وہ پردے والے کام وہاں نہیں کرے گی. تو ایسی صورت میں بغیر اجازت لیے گھر کے اندر چلے جائیں. ہاں اندر جو ہر بھائی کا الگ الگ کمرہ ہے, چاہے بھائی کا کمرہ ہے اگر اس کا دروازہ بند کیا ہوا ہے یا دروازہ دیا ہوا ہے, وہاں آپ ایک دم دھڑام سے داخل ہونا آپ کے لیے شرعاً بالکل ناجائز ہوگا. وہاں آپ دروازہ بجائیں اور آپ کہیں میں آ جاؤں, پھر آپ اجازت لے کر اندر جائیں. ممکن ہے اندر بھابھی ایسی حالت میں ہو کہ اس کو مجھے دیکھنا جائز بھی نہ ہو, اور ممکن ہے بھائی اندر ایسی حالت میں ہو کہ دیکھنا جائز نہ ہو. آدمی جب کمرے میں ریلیکس ہویا ہوتا ہے بعد وہ قمیض اتار دیتا ہے, وہ اپنے آپ کو ریلیکس محسوس کر رہا ہوتا ہے. اسی طرح والدہ کا کمرہ ہے, والدہ اندر بیٹھی ہوئی ہے اور اس نے کوئی اپنی ایسی حالت بنائی ہوئی ہے جس میں وہ نہیں سمجھتی کہ میرا بیٹا اس حالت میں مجھے دیکھے. وہ جسم میں کہیں کریم لگا رہی ہے, کہیں دوائی لگا رہی ہے, اس نے کوئی خاص حصہ جسم کا پنڈلی وغیرہ کوئی کھولی ہوئی ہے, جسم کا کوئی اور حصہ. ایسی جگہوں پر اجازت لے کر اندر جائیں. یہ نہ کہیں کہ اما جی کا کمرہ ہے کیا فرق پڑتا ہے, یہ نہ کہیں کہ ہے تو میرے بھائی کا کمرہ چھوٹے بھائی کا کمرہ ہے, ایسا نہیں کر سکتے. میرے بیٹے کا کمرہ ہے تو میں اندر چلا جاؤں بیٹے کے کمرے میں. بیٹا شادی شدہ ہے, آپ اس کے کمرے میں نہ جائیں. حتیٰ کہ اگر شادی شدہ بھی نہیں ہے, بعض بڑے کمروں میں
बड़े घरों में कुंवारे लड़कों के भी अलग कमरे होते हैं, तो आप उसके कमरे में बग़ैर इजाज़त अंदर नहीं जा सकते। आपको अपने बेटे के कमरे में भी इजाज़त लेकर जाना शरअन ज़रूरी है। इस हुक्म का बतौर ख़ास ख्याल रखें, कोई किसी के कमरे में बिला इजाज़त हरगिज़ दाखिल ना हो। और अगर घर ही उनका छोटा सा है, मेरा बेटा अलग किसी घर में रहता है, मेरी बहन अलग किसी घर में रहती है, मेरा भाई अलग किसी घर में रहता है, मेरा वहाँ आना जाना नहीं है, फिर मुझे जब भी मैं जाऊँ इजाज़त लेकर जाऊँ, इसलिए कि अंदर मेरा भाई और मेरी भाभी ये समझते हैं कि हमारे घर के अंदर तो कोई आता ही नहीं है, मेरी भाभी ये समझती है कि सिर्फ मेरा शोहर आता है, मैं तो कभी कभी जाता हूँ, तो लिहाजा मैं हर दफ़ा जब भी भाई के घर में जाऊँ इजाज़त लेकर जाऊँ। इसी तरह मेरा बेटा है अलग रहता है और मेरी बहू है उसमें, जब मैं जाऊँगा तो बहू तो ये समझती है कि इस घर में सिर्फ मेरा शोहर आता है, अगर एकदम ससुर आ जाए तो उसको उस पर गिरानी होगी। बाज़ दफ़ा वो ये नहीं चाहती कि मेरा ससुर इस हालत में मुझे देखे जिस हालत में मैं बैठी हुई हूँ। लिहाजा ससुर भी बेटे के घर में, बेटे के कमरे का तो मैंने बता दिया, बेटे का घर अलग है, उसमें बग़ैर इजाज़त शरअन बिल्कुल नहीं जा सकता। हमारे यहाँ तो हक समझते हैं, मैं ससुर होकर इजाज़त लूँ, यानी अपनी हद की इज्जत समझते हैं, मैं बाप होकर अब छोटे बेटे के लिए इजाज़त लूँ, और मैं बड़ा भाई होकर अब छोटे भाई के कमरे में जाते हुए मैं इजाज़त लूँ, ये हमारी बाज़ दफ़ा नाक का मसला बन जाता है। ये बिला तुक्के हमने नाक के मसले बनाए हुए हैं। शरी हुक्म ये कि हम इजाज़त लें और फिर उस कमरे में और उस घर में दाखिल हों। उम्मीद है ये हुक्म वाज़े हो गया होगा और आइंदा के लिए हम इसी के मुताबिक ही ज़िंदगी गुजारें, ऐसा ना हो कि हम अल्लाह के हुक्म को तोड़ रहे हों। और इसका बहुत ज़्यादा ज़रूरी ख्याल रखा जाए, ख़ास तौर पर जिस घर में जिस कमरे में शादीशुदा जोड़ा रहता है उसमें कतअन कभी भी बग़ैर इजाज़त के ना जाएं, चाहे वो बेटे का ही कमरा क्यों ना हो, चाहे वो बेटी का ही कमरा क्यों ना हो, बिल्कुल नहीं जाना चाहिए। हमें इंसानियत के और शरीयत, इंसानियत के आदाब जो शरीयत ने बताए हैं वो सीखने चाहिए। अच्छा, ये हुक्म जिस तरह मर्दों के लिए है इसी तरह औरतों के लिए है। औरतें भी किसी के घर में बग़ैर इजाज़त नहीं जाएंगी। अब जितने मसले मैंने थोड़ी देर पहले अभी बयान किए हैं कि मैंने कहा ससुर अंदर नहीं जा सकता, बाप अंदर नहीं जा सकता, बड़ा भाई अंदर नहीं जा सकता, बिल्कुल इसी तरीके से माँ अंदर नहीं जा सकती, सास अंदर नहीं जा सकती, बड़ी बहन अंदर नहीं जा सकती। ये नहीं कि सास कहे कि क्या हर्ज है अगर मैं अपने बेटे के कमरे में चली जाऊँ, ऐसा नहीं है। सास भी औरत भी इजाज़त लेकर जाए। बड़ी बहन ये नहीं कह सकती मेरे छोटे भाई का घर है, हमारे हाथों का पाला हुआ है, मैं इसके घर में कमरे में क्यों इजाज़त लेकर जाऊँ, नहीं, वो इजाज़त लेकर जाएगी। तो औरत के बारे में भी यही हुक्म है। इसलिए एक रिवायत में आता है कि उम्मे अय्यास रहमतुल्लाह अलैहा रदियल्लाहु अन्हा सहाबिया थी या ताबिया थी, उनके बारे में लिखा है तफसीरों में कि वो जब अम्मे अय्यशा रदियल्लाहु अन्हा के पास जाती थी, उनका अपना बयान है कि बाद दफ़ा हम चार चार औरतें होती थी हज़रत आयशा के पास जाने के लिए, तो हम उनसे हज़रत आयशा से पहले इजाज़त लेती थी फिर उनके कमरे में जाती थी। औरतें औरतों से मिलने जा रही हैं फिर भी वो इजाज़त लेकर जाती थी। लिहाजा अगर माँ भी अपनी बेटी के कमरे में जा रही है तो माँ को चाहिए कि बेटी का वो कमरा जिसमें बेटी अपने आप को अंदर रिलैक्स महसूस करती है कि मेरा कमरा है, चाहे वो शादीशुदा है या गैर शादीशुदा है, तो वो माँ भी उसमें इजाज़त लेकर जाए। हाँ, अगर माँ और बेटी किसी ऐसे कमरे में ऐसे घर में रहती हैं जिसमें बेटी भी समझती है, माँ भी समझती है कि मेरी माँ यहाँ आती जाती रहती है, गोया कि मेरी तरफ से इजाज़त है, कोई अलहदा उनका इस तरह निज़ाम नहीं है जिसमें कोई पर्दे की ज़रूरत महसूस होती हो, फिर तो वो जाती रहे। जैसे छोटा घर है, माँ बेटी इकट्ठे रहती हैं, लेकिन अगर कोई कमरा का दरवाज़ा दिया हुआ है बेटी ने, या बेटी उस कमरे को अलग कमरा समझती है और माँ समझती है कि ये इसकी प्राइवेसी की जगह है, तो ऐसे मौके प्राइवेसी यानी उसकी अलहदा रहने की खलवत की जगह है जिसमें वो अपना ज़ाती तौर पर अलग रहना महसूस कर रही है, तो वहाँ माँ भी इजाज़त लेकर जाए। खुलासा इन सब का ये है कि जहाँ पर जाने से हमें महसूस हो कि ये आदमी महसूस करेगा या इस पर गिरां गुजरेगा, मुश्किल महसूस होगा कि ये बग़ैर इजाज़त कैसे क्यों आया है, उसकी तबीयत पर बोझ हुआ है, उसको अच्छा नहीं लगा उसका बग़ैर इजाज़त अंदर आ जाना, वहाँ इजाज़त लेना शरअन ज़रूरी है। और जहाँ ये माहौल हो कि नहीं सब बग़ैर इजाज़त अंदर आ जाते हैं, वहाँ नहीं है। जैसे मैंने कहा कि बड़ा घर है, उसके अंदर चार पाँच कमरे हैं, हर भाई का अलग अलग कमरा है, बाहर जो सहन है वो मुश्तरक है, आ जा रहे हैं, उस सहन में दाखिले के लिए मेन दरवाजे से दाखिल होते हुए हर बार इजाज़त लेने की ज़रूरत नहीं है। इसलिए कि जो सहन में बैठा हुआ है गोया कि उसकी तरफ से इजाज़त है कि भाई इस सहन में तो हमारे घर के जो अफराद हैं वो आते जाते रहा करें, इजाज़त है।
जिसने थोड़ा प्राइवेसी में जाना होता है तो वो उस सहन में नहीं बैठता, वो खुद कमरे में चला जाता है। तो उम्मीद है इस तौज़ीह के बाद मसला वाज़ह हो गया होगा। मैंने इतनी ज़्यादा तशरीह इसलिए कर दी है कि हम इस मसले को हल्का ना समझें, हम इसको काबिल अमल समझें और इस पर अमल करें। अगर हमने अमल ना किया तो फिर हम गुनाहगार होंगे। सिर्फ नमाज रोज़ा छोड़ देना गुनाह नहीं है, ये भी शरीयत के अहकाम हैं और कुरान में लिखे हुए हैं, इनको भी छोड़ देना गुनाह है। तो हमारा दीन जैसे इबादत सिखाता है ऐसे ही मुआशरत भी सिखाता है। पूरा दीनदार इंसान वो है जो कुरान और सुन्नत के सारे अहकाम पर अमल करे, ये नहीं कि इन अहकाम को तो छोड़ दे और बाकी अहकाम पर अमल करता रहे। तो ये अहकाम सीखने की ज़रूरत है। आगे फ़इल्लम तजिदू फ़ीहा, ये मैंने कल गुज़श्ता हुक्म की मज़ीद वजाहत की है, उसमें कुछ बात जो रह गई थी आज उसकी तकमील हो गई है। अब अगली बात फ़इल्लम तजिदू फ़ीहा। अच्छा, यहाँ से मैंने ये भी सोचा है, जैसे कल वाली बात मैंने तफसील से की, आज फिर तफसील से की, मैंने ये सोचा है कि हमें भाग दौड़ नहीं करनी चाहिए यहाँ दर्स में, यानी ऐसा नहीं होना चाहिए बस आज मैं 8-10 सत्रें पूरी करके उठूँ यहाँ से। इसलिए कि अगर मैं ऐसी भाग दौड़ में लगूँगा तो ये जितने अहम मसले गुजर रहे हैं ये मसले ऐसे ही तशना रह जाएंगे, प्यासे रह जाएंगे, यानी इनकी पूरी तशरीह नहीं हो सकेगी। जो कुरान की इस आयत की तशरीह करना ज़रूरी है वो मैं कर नहीं सकूँगा भाग दौड़ की वजह से, गोया कि मैंने फिर आपको कुरान सही समझाया नहीं है, मैंने जल्दी में उसकी मोटी मोटी बातें करके आगे निकाल दिया, उसकी बहुत सारी अहम बातें रह गईं जो बताना ज़रूरी थी और उसके तशरीह का हिस्सा थी, तो फिर पूरा फ़ायदा हमें कुरान से हासिल नहीं होगा। लिहाजा इतनी वजाहत करना मैं ज़रूरी समझता हूँ जिससे वो आयत खुल कर सबको समझ आ जाए, ताकि हमें उस पर अमल करने में भी आसानी हो, उस आयत के जितने पहलू हैं वो सारे पहलू हमारे ऊपर वाज़े हो जाएँ और हमें कुरान वाकई एक हकीकी जाविये से समझ आ रहा हो। ऐसे क्लास वाली रूटीन ना हो कि भाग दौड़ और हमारा सिलेबस पूरा हो रहा हो, ऐसा नहीं होना चाहिए, बल्कि कुरान समझना चाहिए। हाँ, अलबत्ता इसकी मैं भी कोशिश करता हूँ कि किसी आयत के अंदर इतनी ज़्यादा तफसील में ना चले जाएँ कि जिस तफसील का उस आयत के साथ तो कोई ताल्लुक नहीं है, लेकिन इधर तशरीह दाएं तरफ शाखें निकालना शुरू कर दिया, हमने बात को खुद बढ़ाना शुरू कर दिया है, उसकी अलबत्ता तफसील करने की ज़रूरत नहीं होती। लेकिन इतनी तफसील अगरचे वो लंबी क्यों ना हो करनी ज़रूरी होती है जिसके ऊपर आयत का समझना मौकूफ़ होता है, आयत के समझने का दारोमदार उस पर होता है ताकि आयत खुल कर समझ आए। और यह कल से ही आयत चल रही है, अब मेरा दिल मुतमैन है कि मैंने इस आयत के तकरीबन तमाम ज़रूरी पहलू वाजे कर दिए हैं और इस आयत को अच्छे तरीके से इंशाल्लाह सब भाइयों ने समझ लिया होगा। अब आइंदा इस आयत पर अमल करना भी हमारे लिए आसान हो जाएगा और अमल करना वाजे भी हो जाएगा कि इसमें अमल का तकाजा क्या है, आयत हमसे मुतालबा क्या कर रही है। अगली आयत फ़इल्लम तजिदू फ़ीहा अहदन, अगर तुम इन घरों में किसी को ना पाओ फला तदखुलुहा, इन घरों में कोई नहीं है तो फिर भी इन घरों में दाखिल ना हो, हत्ता युज़ना लकुम, यहाँ तक कि तुम्हें इजाज़त दे दी जाए। पीछे ये बताया था कि जिस घर में हमने दाखिल होना है वहाँ कोई रहता है, चाहे मेरी बहन भाई रहते हैं, चाहे हमारे मामू चाचू का घर है और चाहे हमारे किसी कज़न का घर है, जब हम किसी के घर में जाएंगे तो इजाज़त लेकर जाएंगे, बग़ैर इजाज़त के नहीं चले जाएंगे, कोई नहीं कज़न का घर है मैंने क्या पूछना है। तो ये तो होगी पिछली आयत। अभी जो मैंने आयत पढ़ी इसका मतलब ये है कि ऐसा घर है जिसमें बज़ाहिर कोई आदमी नहीं रहता, घर किसी और का है और वह बज़ाहिर खाली लग रहा है। मसलन एक आदमी का घर है और मुझे ऐसा लग रहा है जैसे घर में कोई बंदा नहीं है तो लिहाजा मैं चला जाऊँ, ऐसा नहीं करना चाहिए। बज़ाहिर हमें खाली लग रहा है, मुमकिन है कोई आदमी कमरे के अंदर बैठा और बाहर शोर शराबा नहीं है, घर के अंदर एक आदमी है, मसलन घर के अफराद शादी पर गए हुए हैं, मैं बाहर दरवाजे के पास पहुँचा, वो घर तो माशाल्लाह भरा हुआ घर होता है, आज तो बिल्कुल सन्नाटा है, तो मैं समझा घर में तो कोई है नहीं लिहाजा मैं चला जाऊँ। कुरान ने कहा नहीं, इल्लम तजिदू फ़ीहा, अगर तुम्हें उसमें कोई आदमी नज़र नहीं आ रहा तो फिर भी दाखिल ना हो, यहाँ तक कि इजाज़त ले लो तुम, हो सकता है कोई आदमी हो और वो अकेला हो घर में, बाकी तो घर वाले सारे शादी पर चले गए लेकिन एक आदमी नहीं गया, वो ये समझ रहा है कि घर के अंदर मैं अकेला बैठा हूँ, मैं प्राइवेसी में हूँ, मैं अपना खलवत में हूँ, मुझे कोई आकर यहाँ बगैर इजाज़त नहीं आएगा, और मैं एकदम धम से अंदर गुजर गया, वो बेचारा ग्राम गुजरा उस पर कि ये कौन आ गया घर के अंदर बगैर पूछे, लिहाजा वहाँ भी इजाज़त लेकर जाना चाहिए। क्योंकि ये भी हो सकता है कि आदमी मौजूद हो और हमें नज़र ना हो, नज़र ना आ रहा हो, और ये भी हो सकता है कि घर के अंदर कोई बंदा ना हो, मसलन घर के सारे अफराद शादी पे चले गए, मतलब हमारे मामू का घर है, चाचू का घर है, कज़न का घर है, मेरा घर नहीं है जिसमें मैं वहाँ रहता हूँ, वो हमारे किसी रिश्तेदार का घर है, लेकिन वो इस वक्त घर को खुला छोड़कर
वो कहीं शादी खुशी कहीं चले गए और घर में कोई भी नहीं है। एक तो मैंने ये बताया ना, कोई एक आदमी है लेकिन नजर नहीं आ रहा, फिर भी इजाजत लेकर जाएं। एक सूरत ये कि हमें मालूम है कि वाकई सारे शादी पर गए हुए हैं, तो इस सूरत में भी मैं अपने उस घर में जो घर मेरा नहीं है, कज़न का, मामू, चाचू, किसी का है, मैं घर के खाली होने के बावजूद भी अंदर बगैर इजाज़त के नहीं जा सकता। ऐसे मौके पर मुझे उनसे इजाज़त लेनी चाहिए कि आपका घर अकेला पड़ा है, खाली है, तो मैं घर में चला जाऊँ। अगर वो इजाज़त दें कि ठीक है घर खाली है तुम चले जाओ, तो चले जाना चाहिए। अगर वो कहें नहीं भाई आप ना जाओ, फिर हमें नहीं जाना चाहिए। क्योंकि बाज़ दफ़ा ऐसा होता है कि एक आदमी जल्दी में घर को इस हाल में छोड़ के आया होता है, वो नहीं चाहता कि दूसरा आदमी घर में आए। जल्दी में उन्होंने अपने कपड़े उतारे और ठक फक में दूसरे कपड़े पहने, वो वैसे कोई बेड पे डाला, कोई सोफे पे डाला, बस निकलो। जो कपड़े उन्होंने उतारे, बाज कपड़े भी पहनने वाले प्राइवेसी के होते हैं, तो वो ये नहीं चाहते कि मेरा कोई घर का आदमी आए और हमारे ये वाले कपड़े उतरे हुए देखे, उसको ये बोझ गुजरेगा। मैं घर के अंदर चला गया जी, घर में तो है कोई नहीं, और उनके कपड़े सामने उतरे पड़े थे जिनको देखकर मुझे भी अच्छा नहीं लगा, और उनको मालूम हुआ तो उनकी तबीयत पर भी बोझ हुआ कि एकदम हमारे घर आ गया, पूछा भी नहीं हमसे। शरीयत इस हद तक ख्याल रख रही है कि अगर घर किसी और का है और घर बज़ाहिर खाली नज़र आ रहा है, कोई बंदा एक आध मौजूद है तो भी, या वाकईतन घर खाली है लेकिन किसी और का है, उस सूरत में भी आप साहिब खाना से, घर के मालिक से इजाज़त लिए बगैर उस घर में नहीं जा सकते। आप उनसे इजाज़त लें, फिर आप उनके घर में दाखिल हों। देखें शरीयत कितनी छोटी छोटी बातों का ख्याल रखती है। और ये बाज़ दफ़ा ऐसा होता है कि कपड़े ऐसे होते हैं, उतरे होते हैं, कि आदमी को बहुत गिरां गुजरता है कि कोई और आदमी आकर उसके इन लिबासों को देख ले, क्योंकि आदमी के बाज़ दफ़ा सोने का लिबास है या कोई और लिबास है। तो शरीयत ने यहाँ तक पर्दों का ख्याल रखा है और अगले की इज़्ज़त नफ्स का और उसके जज्बात का ख्याल रखा है कि कोई और आदमी इसके घर में या इसकी ज़िंदगी में बिला इजाज़त मुखिल ना हो, दखल अंदाजी ना करे। कितना खूबसूरत मज़हब है कि इन चीज़ों को भी कुरान का हिस्सा बनाए, इसको सरसरी नहीं समझा कि ये आम सी चीज़ें हैं, चलो ठीक है कोई आलम इनको वैसे बता ही देगा। नहीं, अल्लाह ने कुरान के अंदर आयत उतारी कि जैसे हमारे दीन में नमाज रोज़े के अंदर एक एक बात बताई गई कि रुकू ऐसे करना है, सजदा ऐसे करना है, सजदे में हाथ ऐसे रखने हैं, ऐसे हमारी मुआशरती ज़िंदगी की भी एक एक बात बताई गई कि घर में कोई रहता है, घर में नहीं रहता, इस वक्त एक आदमी है या घर अकेला पड़ा है, खाली पड़ा है, फिर क्या करना है, सब कुछ बताया जा रहा है। कुर्बान जाए ऐसे दीन पर। आगे फरमाया, ये दूसरा हुक्म आगे का इजाज़त लेकर जाना है। अब तीसरा हुक्म, मैंने अर्ज़ किया था कुरान ने पाँच हुक्म बयान किए हैं किसी के घर में जाने के लिए। तीसरा हुक्म, व इन क़ील लकुम इरजिऊ फ़रजिऊ हुवा अज़्का लकुम। अगर कोई तुम्हें कहता है कि भाई वापस चले जाओ, तो फिर वापस चले जाओ। हुवा अज़्का लकुम, ये तरीका तुम्हारे लिए बड़ा साफ सुथरा तरीका है, बहुत खूबसूरत तरीका है इस बात का कि तुम्हें कहें वापस चले जाओ तो फिर चले जाओ। वल्लाहु बिमा तअमलून अलीम, तुम्हारे हर अमल का अल्लाह को पूरा पूरा इल्म है। यहाँ अल्लाह ने फरमाया कि जब तुम्हें कहा जाए वापस चले जाओ तो फिर चले जाओ, ये इतना खूबसूरत हुक्म है। अल्लाह ने भी कहा हुवा अज़्का लकुम, ये बड़ा साफ़ सुथरा हुक्म है, बड़ा खूबसूरत हुक्म है, बड़ा निथरा हुआ हुक्म है, बड़ा उम्दा हुक्म है। हमें क्या लग रहा है, हमें यह हुक्म मुश्किल लग रहा है, इसलिए तो कहा हुवा अज़्का लकुम। हुक्म तो पहले भी अल्लाह ने दिए, वहाँ तो अल्लाह नहीं कहा कि ये बड़ा साफ़ सुथरा हुक्म है। यहाँ तबीयतों पर मुश्किल है कि मैं किसी के घर दरवाज़ा बजाऊँ और मैं इजाज़त लूँ जो आ जाऊँ, वो कहेगा नहीं वापस चले जाओ। मैं कहूँगा मुझे कहा है वापस चले जाओ, मैं इसका वालिद हूँ, मैं भाई हूँ, मैं इतना गहरा दोस्त, और मुझे कहा वापस जाओ, ये क्या बात हुई। अल्लाह ने कहा हुवा अज़्का लकुम, ये बड़ा खूबसूरत हुक्म है, बड़ा साफ सुथरा हुक्म है, बड़ा पाकीज़ा हुक्म है, काश तुम समझते इसको। अल्लाह ने हमें यहाँ पर समझाया, तवज्जो दिलाई कि शरीयत के हुक्म को अपनी तबीयत पर बोझ न बनने देना। हर इंसान की एक ज़िंदगी है, हम हर आदमी की ज़िंदगी पर इस कदर मुदाखलत करते हैं जैसे उस बेचारे की ज़िंदगी कोई ज़िंदगी नहीं, हम उसके अंदर दाखिल हैं। मेरा बेटा है, मेरा भाई है, मेरी बहन है, मेरा मुझसे कोई छोटा कज़न है, मेरा कोई माताहत है, हम उसके ऊपर इतनी इजारादारी रखते हैं कि उसके अंदर खुद मैं दाखिल हो चुका होता हूँ, कि उसकी अपनी ना कोई ना नहीं होती, मैं खुद उसके अंदर बैठा होता हूँ, कि गोया क्या मैं जो चाहूँ करूँ। कुरान ने कहा नहीं, बाप बेटे के घर गया, कहा अंदर आ जाऊँ, उन्होंने कहा नहीं अब्बा जी वापस जाओ। कहा हुवा अज़्का लकुम, खूबसूरत हुक्म है, वापस चले जाओ, इसी में तुम्हारा फ़ायदा है।
भाई भाई के घर गया का अंदर आ जाओ का नहीं वापस चले जाओ। अल्लाह ने कहा हुआ अज़का लकुम, ये अच्छी बात है वापस चले जाओ, हर इंसान की जिंदगी है भाई। एक भाई का मैंने दरवाज़ा खटखटाया अंदर आ जाओ, उन्हें कहा नहीं वापस जाओ, हुआ अज़का लकुम, ये तुम्हारे लिए बहुत पकीज़ा हुक्म है, बड़ा खूबसूरत हुक्म है, वापस चले जाओ। बाज़ बुज़ुर्गों से मनकूल है, वो कहते हैं मैं सारी जिंदगी इस इंतज़ार में रहा, मैं किसी घर दरवाज़ा बजाऊँ, किसी कमरे का दरवाज़ा बजाऊँ, मैं इजाज़त लूँ और वो मुझे कहें कि नहीं वापस चले जाओ, और मैं बड़े खुश दिली के साथ वापस चले जाऊँ, लेकिन अफसोस मुझे ज़िंदगी भर कुरान के सुकून पर अमल का मौका ना मिल सका। मैं जहाँ भी जाता मुझे इजाज़त मिल जाती थी, वो ढूंढते थे कि मुझे कोई ऐसा मौका मुयस्सर हो मैं इजाज़त लूँ, और अगर कहे नहीं वापस जाओ, फरजऊ इरजऊ, हम तुम्हें कहा जाए जाओ जाओ वापस जाओ, कहे मैं चाहता था मुझे कोई कहे वापस जा और मैं खुश होकर वापस हूँ कि आज मैंने कुरान पे अमल किया है, लेकिन अफसोस मुझे सारी ज़िंदगी अमल का मौका ना मिल सका। और हमें मौका मिल जाए हम नाक चढ़ा लेते हैं, मुझे मौका क्यों मिला कुरान पे अमल करने का, ये कौन होता है मुझे वापस भेजने वाला। हम उसकी ज़िंदगी में दाखिल हो चुके हैं, ज़बरदस्ती घुस चुके हैं कि उस बेचारे की ज़िंदगी कोई ज़िंदगी नहीं है, हत्ता कि किसी की जरूरत ही नहीं हमें कह सके। मतलब मैं जिसका बड़ा हूँ उसकी मजाल है कि मैं भाई बेटा कोई मुझसे छोटा हो मैं दरवाज़ा बजाऊँ और मुझे कहे नहीं वापस जाए मौलाना साहब, हजरत साहब वापस जाएँ, बाबा जी वापस जाओ, भाई वापस जाओ, इधर नहीं आ सकते, मैं दरवाज़ा तोड़ दूंगा, वो तो होता कौन है मुझे रोकने वाला। कैसा हमारा गलत मिजाज बना हुआ है, कैसा खिलाफ शरीयत बना हुआ है, हमें वापस चला जाना चाहिए। अब बाज़ दफ़ा एक इंसान ज़ुबान से नहीं कह सकता वापस चला जाओ, वो शर्मा रहा होता है, कुरान कुर्बान जाऊँ अल्लाह रसूल पर, इतना खूबसूरत दिन, इतना प्यारा दिन। बुखारी की हदीस है, अल्लाह के नबी ने फरमाया इज़स्ताअज़ना अहदुकुम सलासन, किसी आदमी ने तीन दफ़ा इजाज़त ली, फलम युअज़ल्लहु, उसे इजाज़त नहीं मिली, तीन दफ़ा दरवाज़ा खटखटाया, तीन दफ़ा बैल बजाई, तीन दफ़ा पुकार कर कहा भैया आ जाऊँ, किसी तरीके से तीन दफ़ा इजाज़त ली, उसको इजाज़त नहीं मिली। चाहे उसने ज़ुबान से कह दिया कि नहीं भाई इजाज़त नहीं है वापस जाओ, या कुर्बान जो खूबसूरत दिन कि उसने आगे से ये तो नहीं कहा वापस जाओ, उसने जवाब भी नहीं दिया, चुप करके अंदर बैठा रहा कि अब ना करना मुनासिब नहीं लग रहा, मौका महल ऐसा है। तो ऐसे मौके पर कुरान हदीस ने क्या कहा, मेरे आका मदनी ने फरमाया अगर तीन दफ़ा इजाज़त लो और इजाज़त ना मिले, फल या रजे, इस आदमी को चाहिए अब खुद वापस चला जाए, बस तीन दफ़ा दरवाज़ा बजाया कोई जवाब नहीं आया, बस वापस चला जाए, तीन दफ़ा बैल दी जवाब नहीं आया वापस चला जाए, तीन दफ़ा मोबाइल की बैल दी और अगले ने फ़ोन नहीं उठाया, बस चौथी बैल नहीं बजानी चाहिए। ये मसला है शरीयत का, मसला है। और एक कितना हुक्म ये टूट रहा है, खुदा की पना, बैल पे बैल, बैल पे बैल, हत्ता के बैल काट दो तो उसका क्या मतलब होता है, इरजेओ वापस चले जाओ, इजाज़त नहीं है। एक आदमी मुझे कॉल करता है, मैं एक आदमी को कॉल करता हूँ, वो आगे से बैल काट देता है, मेरी कॉल काट देता है, क्या मतलब है इसका, इरजेओ वापस चले जाओ, अभी मैं आपकी बात नहीं सुन सकता। हम कैसे हैं, दोबारा फ़ोन करेंगे, वो फिर काटेगा हम फिर फ़ोन करेंगे, तो वो फिर जब उठाएगा तो हम बरस पड़ेंगे उस पर, इतना मसरूफ़ है तू, छोटी सी एक मिनट की बात भी नहीं सुन सकता तू, क्योंकि मेरा मातहत जो हुआ उस बेचारे की कोई ज़िंदगी नहीं है, बस हमारी ही ज़िंदगी है। काल काट देने का मतलब इजाज़त न देना है, हमारे फ़ोन को तीन दफ़ा बैल जाए वो ना उठाए, बस फ़ोन दोबारा चौथी घंटी नहीं जानी चाहिए। और अगर हमने फ़ोन किया और उसने फ़ोन काट दिया तो फिर अगला फ़ोन नहीं करना चाहिए, आप ज़्यादा से ज़्यादा मैसेज छोड़ दें कि कोई ज़रूरी बात है या कितने मिनट बाद आपको कॉल कर लूँ, आप उसको कॉल छोड़ दें। इतनी मेरे भाइयों मेरे बुज़ुर्गों अपने छोटों को इतनी हिम्मत दो कि वो आपकी कॉल काट सकें, अपनी बीवी को इतनी हिम्मत दो कि वो आपकी कॉल ना उठा सके, अपने बेटे को इतनी हिम्मत दो, अपने शागिर्द को इतनी हिम्मत दो कि वो कहे कि मैं कॉल काट सकता हूँ, मैं कॉल पे कह सकता हूँ कि मैं अभी मसरूफ़ हूँ, मैं कह सकता हूँ कि मैं अभी फ़ोन नहीं सुन सकता। हम तो इतनी हिम्मत ही नहीं देते अगले को कि वो हमें कह सके इरजेओ कि वापस चले जाओ मैं फ़ोन नहीं सुन सकता, ये खिलाफ़ शरीयत हैं। हम इतने सख्त मिजाज बन चुके हैं,
कि हम अगले को गुंजाइश भी नहीं देना चाहते कि वह हमें इनकार कर सके। लेकिन कुरान कहता है अगर तुम्हें कहे कोई वापस चले जाओ तो फिर वापस चले जाओ, ये बेहतर है। तो आज से हम ये सबक पक्का कर लें कि तीन दफ़ा से ज़्यादा बेल नहीं बजानी, तीन दफ़ा ज़्यादा दरवाज़ा नहीं बजाना, तीन दफ़ा से ज़्यादा फ़ोन की कॉल नहीं करनी। एक ये, क्योंकि हदीस है बुखारी की, इज़स्तअज़न अहदुकुम सलासन फलम युज़ल्लहु फलयर्जु औ फी रिवायतिन फलयन्सरिफ, तीन दफ़ा आपने इजाज़त ली, इजाज़त नहीं मिली फिर वापस जाओ। तो आइंदा हमने इस हुक्म पर अमल करना है। और अगर कभी हमें कॉल कट जाए, वो जो बुज़ुर्ग सारी ज़िंदगी ख्वाहिश करते रहे, अगर वो हमारे ज़माने में होते उनको रोज़ाना इस पर अमल करने का मौका मिल जाता। हमारे यहाँ तो कॉलें कटती रहती हैं, तो जब हमारी कॉल कट जाए हम खुश हो जाया करें कि कुरान के हुक्म पर अमल का आज मौका मिला है। और अपने मातहतों को ये दिल दें आप, ये उनमें दिल पैदा करें कि वो आपके सामने इतनी हिम्मत रखें, आपको कह सकें जी मैं कॉल नहीं सुन सकता, वो आपकी कॉल काट सकें और हम आगे से नाराज़ ना हों, इतना हम अगले में जुरत पैदा करें। हाँ, एक ऑफिशियल टाइम है, वो अलहदा चीज़ है कि एक आदमी 8 घंटे मेरे पास ड्यूटी करता है, वो 8 घंटे मेरे ऑफिस में रहता है, मेरे इदारे में रहता है, वो शरण इसका पाबंद है मेरी कॉल सुने, क्योंकि मैं उसको मैंने इजारे पर लिया हुआ है, मैं उसको पैसे पे करता हूँ कि 8 घंटे तुम मेरे हो, ये उसका हक है कि मेरी कॉल सुने और मुझे हक है कि मैं उसको कॉल करूँ, और कॉल काटने की बजाय मुझे कहे कि मैं इस वक्त ये काम कर रहा हूँ। लेकिन जब उसकी ड्यूटी ख़त्म हो जाती है, वो अपनी प्राइवेट जिंदगी में चला जाता है, उसके 8 घंटे ख़त्म हो गए, अब वो मेरा मुलाजिम नहीं है, अब इस घंटे के मैं उसको कोई पैसे नहीं देता, अब उसको हक है कि सर मैं आपकी कॉल नहीं सुन सकता, सर मैं इसमें मसरूफ़ हूँ, ये उसका हक है, शरी हक है। लेकिन हम 8 घंटे मुकम्मल होने के बाद भी उस पर इजारादारी रखते हैं, और उसके बाद भी हम उसको सख्त सुस्त कहकर कॉलें करते हैं कि हमारा फ़ोन क्यों नहीं सुना, मैं इतनी कॉलें आपको कर रहा हूँ। भाई वो अब आपका मुलाजिम नहीं रहा, अगर आपका मुलाजिम है तो उसको पैसे पे करो। हमारे यहाँ तो बस इन चीज़ों का ख्याल ही नहीं होता कि ये शरीयत भी है कि नहीं है, लिहाजा अपने छोटों को ये दिल दो कि वो ना कर सकें। तो ये आज हमने हुक्म सीख लिया कि हम तीन दफ़ा से ज़्यादा कॉलें नहीं करेंगे। इससे मुतलका कुछ और भी बातें हैं कि अगले आदमी को भी हक पहुंचता है कि वो कॉल काटे या ना काटे, ये इंशाल्लाह मैं अगले दर्स में अर्ज़ करूँगा। फ़िलहाल ये है कि हमने किसी को कॉल की, उसने काट दी, तो हमें वापस आ जाना चाहिए, और अगलों को ये हिम्मत भी पैदा करनी चाहिए हमें अपने रवैये के ज़रिए से कि वो हमारी कॉल काट सके, वो हमें कह सके कि मैं मसरूफ़ हूँ, वो हमें कह सके कि मैं अभी काम नहीं कर सकता। मेरे बच्चे हैं अल्लाह के फ़ज़ल से, मैं बेटे को कभी ये नहीं कहता अल्लाह के फ़ज़ल से कि बेटा जाओ ये काम करो, मैं बेटे को ये भी कहूँ ना कि बेटा मोटरसाइकिल ले आओ, मैं उसे ये कहता हूँ कि बेटा मोटरसाइकिल अभी ला सकते हैं, मैं उसे कहूँ कि बाज़ार से चीज़ ले आओ, मैं हमेशा उसे ये कहता हूँ कि बेटा बाज़ार से ला सकते हैं, अगर वो कह दे नहीं तो ठीक है नहीं, उनमें ये हिम्मत है। कल की बात है, मेरे बच्चे अंदर बैठे थे, वो उन्होंने कोई रिफ़्रेशमेंट की चीज़ें मंगा कर अंदर बैठ के खा रहे थे, तो मैंने उसे कहा कि बेटा मेरी मोटरसाइकिल आप ला सकते हैं, उन्होंने कहा नहीं अबू हम अभी अंदर बैठ के खा रहे हैं। मेरा दिल खुश हुआ कि उनमें इतनी हिम्मत है कि वो मुझे ना कर सकते हैं, वो कह सकते हैं कि अबा अब हमने रिफ्रेशमेंट का सारा सामान, बच्चे हैं उनकी भी कोई ज़िंदगी है, कि उन्होंने वो लेज मंगाई हुई थी, वो सटिंग वाली बोतल मंगाई हुई थी, उन्होंने दस्तरखान बिछाया हुआ था, वो बैठे थे खाने के लिए, मैंने ऊपर से कह दिया, और उसने आगे से कहा कि अबू नहीं हम नहीं जाते अभी। मैं दिल से खुश हुआ कि मेरे बेटे में ये हिम्मत है कि वो ये कह सकता है कि अभी अबू अभी मैं एक ज़ाती प्राइवेट लाइफ में हूँ, मैं अभी एक अपनी खलवत में हूँ, अभी मैं एक अपने काम में हूँ, मेरा अभी दिल नहीं कह रहा मोटरसाइकिल जाने के लिए लेने के लिए जाने का, ये उसमें हिम्मत है, अच्छी बात है। हम तो ऐसे बने होते हैं औलाद पर कि मजाल है उनमें कोई हिम्मत हो कि वो हमें ना कर सकें, हमें अगले की ज़िंदगी पर मेरे अजीज़ों मुसल्लत नहीं होना चाहिए। बीवी को भी नहीं कहना चाहिए कि उठ कपड़े इस्त्री कर, उसे कहना चाहिए कि आप कपड़े इस्त्री कर सकती हैं, अगर वो कहे नहीं कर सकती कोई बात नहीं, कोई बात नहीं है, हमें उसे पूछना चाहिए, हम उसे पूछना चाहिए आप अभी नाश्ता दे सकती हैं, वो कहे मैं नहीं दे सकती, कोई बात नहीं है, इंसान है उसका दिल नहीं है, उसको सोने का दिल नहीं करता, वो आपसे पूछे कि इस वक्त आप ये चीज़ दे सकते हैं, और हम उसे न पूछें वो इंसान नहीं है, वो कोई ज़रखरीद चीज़ है, कि उस पर कोई ऑर्डर, उसको कोई दिल नहीं है, उसको ऑर्डर चलाओ और वो मुझे ऑर्डर ना चलाए,
मैं इंसान हूँ, वो इंसान नहीं है, वो भी एक इंसान है। ये थे उसवे रसूल अकरम वाले हजरत अब्दुल्लाह आरफी साहब रहमतुल्लाह अलैह, उनकी बीवी ने बुढ़ापे में कहा, बुढ़ापे में, हजरत की उम्र उस वक्त 55 साल से ज़्यादा थी, ये लिखा हुआ है 55 साल से ज़्यादा थी, उन्होंने कहा जब से शादी हुई है उस दिन से लेकर आज तक, हजरत अब्दुल्लाह आरफी साहब हजरत मुफ्ती तकी साहब के पीर और शेख थे, कहा जिस दिन शादी हुई उस दिन से लेकर आज तक मेरे शोहर ने मुझे एक दफ़ा भी हुक्म नहीं दिया, एक दफ़ा भी। इन्हें अगर उनकी शादी 25 साल की उम्र में भी हुई हो तो 30 साल तो हो चुके हैं, 30 साल में एक दफ़ा भी। कहा हमेशा यही कहते हैं, पानी ला के दे सकती हो, खाना ला के दे सकती हो, कि आज तक ऐसे कहा है, कभी मुझे हुक्म नहीं दिया। ये ज़िंदगी है। मेरा आधा मिनट रहता है, मसाइल कल कर लेंगे, मैं आधे मिनट में एक बात कर लूँ। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मशहूर वाक़या है, आप हज़रत मैमूना के पास गए, दरवाज़ा बजाया, उन्होंने दरवाज़ा नहीं खोला, मैं मुख्तसर अर्ज़ कर रहा हूँ। जब दो तीन दफ़ा दरवाज़ा बजाने के बाद उन्होंने खोला और आप अंदर तशरीफ़ ले गए, आपने एक लफ्ज़ नहीं कहा, मुस्करा कर गए और बिस्तर पर जाकर लेट गए। मेरे अजीज़ भाइयों, हमें ज़िंदगी सीखनी चाहिए, कुरान में कुछ सिखाना चाहता है। अल्लाह मुझे और आपको अमल की तौफीक अता